राम राम बे सारी बाणा ना ये अपनी बेबे आई कौन सा काम था ये बेबे लोचक पर क्या में दिक्कत थी कमर में थी बेबी इसकी दिक्कत थी। क्या मी बार आई दूसरी बार आएंगे दूसरी बार राम है जमा हाँ जमा राम है। ये बेबे अपनी दूसरी बार आई है लोचक तो ये अपनी बेबे आई है इसका बिल्कुल राम है। इसे तरिया कई बार परेशान जैसे सर्वाइकल हो गया माइग्रेन हो गया गोड्या में मोड्या में डिस्क की प्रॉब्लम मतलब कि जोड़ों का कोई भी दर्द हो तो अपनी बाण का संपर्क कर लियो। मेरा नाम सुषमा आशा गाँव अम्बरसर डिस्ट्रिक्ट जींद तहसील नरवाना बेलर भाग जाना के बीच बे अपना गांव पड़ा है। ये मकान है वेदी रासनोप श्री दयानंद का। इस वीडियो में आप मकान की फोटो डाला हाँ वो सारी बाण उस फोटो ने देख लियो। राम राम।